दोस्तों, अगर किसी को छाती से नाभि तक कोई भी दर्द हो, कैसा भी पेन हो, जिसमें वोमिटिंग आती हो, हिचकी आ रही हो, या एंजाइना पेन हो, या घबराहट हो रही हो, नींद नहीं आ रही हो, एक्यूप्रेशर में एक सिंगल पॉइंट है जिसको P6 कहते हैं। अगर सिर्फ इस पॉइंट को आप 2 से 3 मिनट प्रेस करेंगे तो आपको इसमें तुरंत आराम मिलेगा। इस पॉइंट की लोकेशन कहाँ है? यह आपके रिस्ट से 2 अंगूठे नीचे आता है। इसको आप प्रेस करेंगे, आपको तभी आराम मिलेगा। अगर किसी की हिचकी रुक नहीं रही हो, आप इसको सिर्फ कुछ सेकंड लगातार आप इसको प्रेस करके रखेंगे ना, तो तभी उसकी हिचकी रुक जाएगी। कैसे आप लगी आपको इन्फॉर्मेशन, कमेंट में ज़रूर बताइएगा।